kids. How are you all? I hope you all are well at home. Am I right? Very good. Kids, welcome back. Here I am Jyotsna from the Wisdom School, Sirsa. Kids, now study assembly time. अभी कौन सा टाइम है बच्चे आपका? स्टडी असेंबली टाइम. एंड इन आवर स्टडी असेंबली टाइम टुडे वी विल लर्न phonic sound of letters A to E. आज हम लोग क्या करेंगे अपने स्टडी असेंबली टाइम में लेटर A to E हम phonic sound उसकी लर्न करेंगे. ओके हम लोग लेटर A to D उनकी phonic sound तो हम ऑलरेडी लर्न कर चुके हैं. तो आज हम उनकी साउंड्स को रिवाइज करते हुए नेक्स्ट का जो हमारा वन लेटर है लेटर ई, जो हमारा नेक्स्ट लेटर है लेटर ई जो है उसकी साउंड को भी लर्न करेंगे. तो आज हम क्या करेंगे लेटर ई टू लेटर ई लेटर ए टू लेटर ई हम phonic साउंड्स अच्छे से लर्न करेंगे. ओके बेटा, बट ये स्टार्ट करने से पहले सम बेसिक थिंग्स जो आपको पता होनी चाहिए, लाइक व्हाट इज द डेट टुडे. व्हाट इज द डेट टुडे? टुडे इज 3. टुडे इज 3. आज क्या है? 3 डेट है. एंड व्हाट इज द डे टुडे? टुडे इज मंडे. टुडे इज मंडे. विच मंथ इज गोइंग ऑन? मे मंथ इज गोइंग ऑन. अभी कौन सा मंथ चल रहा है हमारा? मे मंथ. Which month is going on? May month is going on. And which year is going on? 2021 is going on. Okay. So now study assembly time. Shall we start? Okay. Let's start. Kids, हमारा जो फर्स्ट लेटर है वो है लेटर A. क्या है? लेटर A. सब बच्चे अपनी अपनी अल्फाबेट्स बुक निकालो. सब बच्चे फटाफट से अपनी अल्फाबेट्स बुक निकालो. बेटा ये जो होते हैं ना A, B, C, D, E, F ये हमारे क्या होते हैं? अल्फाबेट्स. क्या होते हैं हमारे? अल्फाबेट्स. और हम इनको क्या बोल सकते हैं? लेटर A, लेटर B, लेटर C. ओके अगर हम इसको इंडिविजुअली बोलेंगे तो हम क्या बोलेंगे? लेटर A या अल्फाबेट A. ओके क्लियर. बट ये जो हमारे A to Z तक होते हैं ये सारे हमारे अल्फाबेट्स होते हैं. ओके बेटा, सो नाउ phonic साउंड क्लियर. सब बच्चों ने अपनी अपनी बुक निकाली. हमारा फर्स्ट लेटर है लेटर A. लेटर A. ओके दिस इज द लेटर A. ओके एंड द साउंड ऑफ लेटर A इज A. मेरा माउथ देखो कितना ओपन हो रहा है. और जो साउंड है वो कैसे आ रही है? एप्पल, apple, ant, x, alligator, alligator. Okay, next letter is letter B and the sound of letter B is B. Lips देखो B, B, B bird, B ball, B bed, B bat. Okay, next is letter C. Letter C and the sound of letter C is K, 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 K cat, K carrot, K car, K cake. Okay, next is letter D and the sound of letter D is D. ड ड जो हमारी टंग है वो ऊपर ऐसे राउंड होती है. ड ड ड डॉग, ड डॉग, ड डक, ड डक, ड डॉल्फिन, ड डॉल्फिन, ड डायनासोर, ड डायनासोर. ओके ये तो थे हमारे वो लेटर्स जो हम ऑलरेडी कर चुके थे, जिनकी साउंड्स हम लोग ऑलरेडी कर चुके थे. आज हम एक न्यू लेटर का लर्न करेंगे. न्यू लेटर की साउंड लर्न करेंगे. वो है हमारा लेटर ई. क्या है? लेटर ई. ये क्या है हमारा? लेटर ई. ओके लेटर ई एंड द साउंड ऑफ लेटर ई इज ए. ए ए. देखो बेटा ये क्या होता है, लेटर ए और लेटर ई की साउंड में क्या फर्क होता है मैं आपको बताऊं. लेटर ए की जो साउंड होती है वो होती है ए.
साउंड जो है वो देखो कितनी लंबी जा रही है ए। और जो लेटर ई की साउंड होती है वो होती है ए ए ए। ओके, तो ए माउथ देखो कितना ओपन सा हो रहा है। ये देखो इनका भी देखो ऐसे ए ए ए ए। ओके, तो ए ए एग एग ए ए ए ए ए एग। ओके, ए ए एग, ये एग है ना, एग एग। और ये एल्बो, ये होती है हमारी एल्बो, ये जो पॉइंट होता है ये क्या है हमारी एल्बो एल्बो ए एल्बो ए एल्बो ए एलिफेंट ए एलिफेंट ए एलिफेंट। और ये ए एस्केलेटर, इसको बोलते हैं बेटा एस्केलेटर। ये पता है क्या होती है, जब वहां पे स्टेयर्स वाली, जिसको हम बोलते हैं ना, जो जिसके जैसे मॉल्स पे जाते हैं हम लोग, तो स्टेयर्स वाली लिफ्ट सी होती है, उसको बोलते हैं एस्केलेटर। हम लोग अप और डाउन जाते हैं ना स्टेयर्स से, स्टेयर्स अपने आप चलती हैं, हमें नहीं चलना पड़ता, वो होती हैं एस्केलेटर, उसको बोलते हैं बेटा एस्केलेटर। ओके, एग ए एल्बो ए एलिफेंट ए एस्केलेटर ए ए ए। साउंड इज ए egg, elbow, elephant, escalator। क्लियर बेटा? तो आज हमने क्या किया, 5 साउंड्स अच्छे से लर्न की ना। अभी हम दोबारा इसको रिपीट करेंगे। ओके, दिस इज मम्मा ए एंड दिस इज बेबी ए। एप्पल, ant, eggs, alligator। नेक्स्ट इज bee, mama bee, baby bee। okay, bird, ball, bat, bed। clear? next is C, mama C, baby C। cat, carrot, cake, car। next is letter D, mama D, baby D। dog, duck, dolphin, dinosaur। next is mama E, baby E। ध्यान रखना बेटा, जो उसकी साउंड है वो शॉर्ट साउंड है। खत्म। एग, एल्बो, एलिफेंट, एस्केलेटर। ओके, एग, एलिफेंट, एल्बो, एस्केलेटर। ओके, एग, एल्बो, एलिफेंट, एस्केलेटर। आज हमने क्या किया बेटा, ओनली ए टू ई लेटर तक की फोनिक साउंड ही लर्न की है। हम इसकी एक बार और रिवीजन करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट हम लेटर एफ लेंगे। ओके बेटा, तो आपने ध्यान से अच्छे से सुनना है बेटा, समझना है कि कैसे उसको बोला जा रहा है। ओके बेटा, ओके, बाय बाय, टेक केयर।